everybody. Today I discuss about the welding process. So welding process, welding is the process of joining two or more piece of metal by the application of heat, pressure and both. तो वेल्डिंग प्रोसेस रे कौन है ना दुईटा मेटल को हमें जॉइन करवा तो केमती जॉइन करवा बाय द एप्लीकेशन ऑफ हीट फास्ट कौन करवा तो दुईटा मेटल को हमें जॉइन करवा एटा गोटे मटेरियल फास्ट जिते बड़ा जॉइन करिया फास्ट कौन कर हीटिंग करा जाबो ए पोर्शन जो पोर्शन टा को हमें वेल्डिंग करवा सेही पोर्शन टा फास्ट हीट करा जाबो हीट करि साला परे कौन होबो ना सेही पोर्शन टा मेल्ट हला परे तार मॉलिक्यूल भितर कौन हम ना मिक्सिंग हो मिक्सिंग हो सारा जदि आम तो किस समय सॉलिडिफाई होगापी देदेबा तापर जो दे सारा कौन हम ना से प्रोडक्टा ऑटोमेटिकली जॉइन हो वेल्डिंग प्रोसेस कहुए आ वेल्डिंग प्रोसेस गोटे परमानेंट जॉइंट प्रोसेस आउ एटा कोठी यूज हुए ना इट इज द यूज फॉर मैन्युफैक्चर ऑफ ऑटोमोबाइल बॉडीज एयरक्राफ्ट आउ ट्रेन लाइन तापर आसो क्लासिफिकेशन ऑफ वेल्डिंग प्रोसेस फर्स्ट फ्यूजन वेल्डिंग सेकंड है प्रेशर वेल्डिंग फ्यूजन वेल्डिंग फर्स्ट गैस वेल्डिंग देन आर्क वेल्डिंग देन थर्मिट वेल्डिंग प्रेशर वेल्डिंग रे ब्लैक स्मिथ फोर्स और रेजिस्टेंस वेल्डिंग फर्स्ट आम पढ़ा डिस्कस करवा कि गैस वेल्डिंग विषय फर्स्ट है फ्यूजन वेल्डिंग कौन कहना बाय फ्यूजन वेल्डिंग रे कौन हुए ना बाय मेल्टिंग ऑफ पेरेंट मटेरियल if the joint is produced is called fusion welding process रे कौन है जो पेरेंट मेटल टा अछि जे पेरेंट मटेरियल अछि ताको कौन करबा ना हमें ताको मेल्ट कर सारा पर कौन हम ना से ऑटोमेटिकली जॉइन हो तापर नॉन फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस रे विदाउट द मेल्टिंग ऑफ पेरेंट मटेरियल दुई पेरेंट मटेरियल ताको कौन मेल्ट न करी जो वेल्डिंग करे ताको कौन नॉन फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस कह जाओ तब गैस वेल्डिंग रे बाय यूजिंग ऑफ गैस वेल्डिंग रे बाय यूजिंग ऑफ गैस को यूज करिकिना हम हीट प्रोड्यूस करिकिना कौन करबा ना ताको जो मेटल टा को हम करबा मेल्ट करबा तो से गैस वेल्डिंग रे by using gas if the heat is required for melting the plate obtain is called gas welding process जो वेल्डिंग रे हम गैस यूज करिकिना मेल्ट करबा ताको गैस वेल्डिंग प्रोसेस कह जाय तापर देन आर्क वेल्डिंग रे इट इज आल्सो फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस इन व्हिच हीट इज प्रोड्यूस्ड बाय द इलेक्ट्रिक आर्क तो इट हीट केमती प्रोड्यूस हो ना बाय द एप्लीकेशन ऑफ आर्क तापर से केमिकल वेल्डिंग बाय यूजिंग केमिकल रिएक्शन करिकिना जदि हम किसी जॉइन करि परते ताको कोन केमिकल वेल्डिंग कह जाय तापर प्रेशर वेल्डिंग एट रूम टेम्परेचर द एप्लीकेशन ऑफ लार्ज अमाउंट ऑफ प्रेशर देकिना जो वेल्डिंग करबा ताको कह जाय प्रेशर वेल्डिंग प्रोसेस तापर आसो ऑक्सीएसिटिलीन गैस वेल्डिंग और ताको कह जाय गैस नॉर्मल गैस वेल्डिंग प्रोसेस तो गैस वेल्डिंग प्रोसेस रे कौन है ना इन ऑक्सीएसिटिलीन गैस वेल्डिंग प्रोसेस एसिटिलीन मिक्स विथ द ऑक्सीजन गैस वेल्डिंग प्रोसेस रे सब दुईटा गैस यूज करा गोटे ऑक्सीजन गैस और गोटे एसिटिलीन गैस से एसिटिलीन गैस और ऑक्सीजन गैस को मिक्स करिकिना केमिकल रिएक्शन करिकिना गोटे फ्लेम प्रोड्यूस करे जो फ्लेम टा प्रोड्यूस हुए से कौन करे ना दुईटा पेरेंट मेटल टा को मेल्ट करिवारे हमको हेल्प करे तो सेति पय सब बडे हम ऑक्सीएसिटिलीन गैस वेल्डिंग ताको कह जाय इट इज ए सफिशिएंट टू हीट द मेटल और मेल्ट द मेटल एंड एज ए रिजल्ट द जॉइनिंग मे बी फॉर्म ड्यूरिंग दिस प्रोसेस तापर ए फिलर आ गैस वेल्डिंग रे गोटे फिलर मटेरियल यूज करा जाय जे कि हमर जॉइंट को स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर थाई करे इन दिस प्रोसेस द सोर्स ऑफ ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन आर कनेक्टेड टू ईच अदर द यूटिलाइजेशन ऑफ द होस पाइप जो ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस थाए ताकू कौन करा जाय होस पाइप द्वारा सिलिंडर रु नोजल पर्यंत ताकू निया जाय
गैस होल्डिंग इक्विपमेंट गैस होल्डिंग इक्विपमेंट कौन होची ना गैस होल्डिंग रे जो इक्विपमेंट यूज करा होची सेडा वाला फास्ट ला गैस सिलेंडर तापर हॉस पाइप तापर टॉर्च तार ऑक्सीजन सेफ्टी वाल्व ऑक्सीजन रेगुलेटर और फ्यूल गैस रेगुलेटर फास्ट हला गैस सिलिंडर कौन ना गैस सिलिंडर कौन हुए ना गैस सिलिंडर इज मेड अप ऑफ हीट ट्रीटेड ड्रम स्टील एठरे कौन करा जाए ना गैस को हाई प्रेशर रे स्टोर करके ना रखा जाए तो फास्ट हम जानबा केमती ऑक्सीजन सिलिंडर दुईटा कहितली गुडा ऑक्सीजन गैस यूज हुए आ गुडा एसिटिलिन गैस यूज हुए तो केमती जानबा ना जोडा तो मैरून करल हेतिबो सेटा हला एसिटिलिन गैस थिबो नेक्स्ट ला ऑक्सीजन सिलिंडर कोडी ना पेंटेड ब्लैक जो सिलिंडर ब्लैक थिबो सेटा ला ऑक्सीजन सिलिंडर थाए तो नेक्स्ट ला प्रेशर रेगुलेटर काम कोन ना रेगुलेटर यूज्ड टू रिड्यूस एंड मेंटेन प्रेशर फ्रॉम द सिलिंडर प्रेशर रेगुलेटर रे कोन होय ना जो गैस को हमें कोन करे ना तारो रेगुलेट करा जाए तापर हॉस पाइप हेल्प्स टू ट्रांसफर गैस फ्रॉम सिलिंडर टू रेगुलेटर हॉस पाइप रे कोन होय ना जो ऑक्सीजन की एसिटिलिन गैस थाए ताको कोन करे ना ट्रांसपोर्ट करा जाए सिलिंडर टू रेगुलेटर पर्यंत तालो वेल्डिंग टॉर्च का वेल्डिंग टॉर्च इज मैन्युफैक्चर फर्स्ट इज यूज्ड टू प्रोड्यूस कंट्रोल फ्लेम व्हेन वेल्डिंग तो वेल्डिंग टॉर्च रो काम कर सेटरा से दुटा गैस ऑक्सीजन और एसिटिलिन गैस आसी कि ना से कोन करबो ना मिक्स हेबो जेमति तारो एग्जांपल हैला एटाला वेल्डिंग टॉर्च से कोन करबो वेल्डिंग टॉर्च रो काम जो गैस तो हॉस पाइप देकी ना जीवो से कोन करबो आसी ना टॉर्च पाखे जो मिक्सिंग चेम्बर से मिक्स हे मिक्स हो सारा पर कौन हम ना आम जो फ्लेम जड़े सारा पर जो फ्लेम प्रोड्यूस हे से काम है कौन टॉर्च काम वेल्डिंग टॉर्च तो देन है टाइप ऑफ फ्लेम इन गैस वेल्डिंग जो फ्लेम प्रोड्यूस करा जाए तो फ्लेम है 3 टाइप रो अच्छी गोटे है न्यूट्रल फ्लेम गोटे है कार्बोराइजिंग फ्लेम आ गोटे ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम न्यूट्रल फ्लेम रो काम कोन दिस फ्लेम इज प्रोड्यूस इक्वल नंबर ऑफ ऑक्सीजन और एसिटिलिन जो दुईटा गैस थिला ऑक्सीजन और एसिटिलिन जो न्यूट्रल फ्लेम आसे से कोन करबो जे ऑक्सीजन और एसिटिलिन इक्वल अमाउंट रो प्रोड्यूस हुए तापर एटा कोन इट इज यूजुअली मोस्टली यूज्ड इन वेल्डिंग कोन माइल्ड स्टील और स्टेनलेस स्टील और कास्ट आयरन को वेल्डिंग करिया पय न्यूट्रल फ्लेम यूज करा जाय तापर कार्बोराइजिंग फ्लेम रो कोन हो ना फ्लेम इज एक्सेस एसिटिलिन गैस जो ऑक्सीजन और एसिटिलिन गैस थाए सेटर कोन है ना द रेशियो होची एसिटिलिन गैस रो रेशियो बेसी थाए सेते में कार्बोराइजिंग फ्लेम को जाय एटा कोठी पे यूज करा जाय ना इट इज यूज्ड टू वेल्ड मीडियम कार्बन स्टील और निकेल को वेल्डिंग करने यूज करा जाए नेक्स्ट है ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम ना ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम रो तार ऑक्सीजन रो अमाउंट जदी बेसी थिबो सेटा को कोन कहा जाए ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम यार काम कोन ना इट इज फ्लेम यूज्ड फॉर यूज्ड टू वेल्ड ऑक्सीजन फ्री कॉपर एलॉय और ब्रास ऑफ ब्रॉन्ज को वेल्डिंग करने ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम यूज करा जाए जेमती एटा तुमरो डायग्राम टाइप ऑफ फ्लेम गुटे हला न्यूट्रल फ्लेम कार्बोराइजिंग फ्लेम और ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम न्यूट्रल फ्लेम रो तर एसिटिलिन और ऑक्सीजन रो रेशियो 1:1 रे थाई एटा 2:1 देन ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम रो खाली ऑक्सीजन रो अमाउंट कोन तो बेसी थिबा दरकार हेले ताको कोन कहे ना ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम फ्लक्स इन वेल्डिंग तो वेल्डिंग करला बेले फ्लक्स यूज करा जाय से फ्लक्स होची गुटे पाउडर फॉर्म ता से तारो काम कोन ना द मेन रीजन द फ्लक्स इज the main reason of the use of flux in welding to help prevent metal from the rust and oxidation तो जते बेले कोन होय ना जते बेले हमें वेल्डिंग करिवा जते बेले वेल्डिंग करला पर कोन वेल्डिंग करू सेते बेले कोन हो जो मोल्टेन मेटल थाए से कोन करे ना मेल्ट हुए मेटल टा मेल्ट हला पर कोन हो ना हो जो एटमॉस्फेयर एयर से कोन करिवो ना से मोल्टेन मेटल भीतर को एंटर करिया पे चेष्टा करिवो सेते बेले कोन हुए जदि हमें सही टाइम रे ताको एटमॉस्फेयर एयर को एंटर करिया पे दिया जीवो सेते बेले कोन हुए कि समय पर देखिबा जो वेल्डिंग टा कोन डिफेक्ट क्रिएट हुए वेल्डिंग रे डिफेक्ट आसे तो सही
एटमोस्फियर एयर को न आसवा आम कौन फ्लक्स यूज कराए फ्लक्स से यूज कराए ना फ्लक्स इज कॉम्बिनेशन ऑफ कार्बोनेट एंड सिलिकेट मटेरियल ताकू जदि हम फ्लक्स को हम यूज करबा जेहेतु से मोल्टेन मेटल सब गुड़ा हल्का थाए से कौन करिवो ना मोल्टेन मेटल ऊपर आसिकिना भासीबो भासिला पर कौन हम जो एटमोस्फियर एयर आसे से एटमोस्फियर एयर टाकू ता भीतर को पशिबा पई दिएनी तो से कौन हुए ना हमर ऑक्सीडाइजिंग हुए नहीं आवाला रस्टिंग हुए नहीं वेल्डिंग जॉइंट रे तापर आसो आर्क वेल्डिंग आर्क वेल्डिंग ऑल्सो फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस आर्क वेल्डिंग गोटे फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस तो गैस वेल्डिंग रे कोन होतला ना हमें दुईटा गैस यूज करिकिना फ्लेम प्रोड्यूस करा होतला तापर कोन होतला ना मेटल को हीट करा होतला तब एठी कोन आर्क वेल्डिंग रे ना गैस यूज हो एठी ओनली खाली इलेक्ट्रिक आर्क यूज हो तो एटा हला तार सेटअप टा वेल्डिंग मशीन गोटे थाए तार ग्राउंड केबल इलेक्ट्रोड केबल आला तार इलेक्ट्रोड होल्डर आला वर्कपीस आर्क welding is also a fusion welding process joint welding process by using एटा केमती welding हुए joint metal or melt by using electric generated enough heat ये कौन करिवो ना जो इलेक्ट्रिक करंट हम जेतोडे प्रोड्यूस करूचे एटा इलेक्ट्रिक होल्डर एटा इलेक्ट्रोड कौन एटा धरो तुम दुईटा वर्कपीस रहा से वर्कपीस टाक जो जॉइंट करुचे कौन करे जो पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनाल होची हम जदि कंटीन्यूअस टच करबा से कौन करिवो ना ए पोर्शन रे स्पार्क क्रिएट हो स्पार्क क्रिएट हला पर से हीट जनरेट हे साला पर कौन हो से ऑटोमेटिकली तुमरो मेल्ट हे साला पर हम जतो किछ समय सॉलिडिफाई कर दबा से ऑटोमेटिकली जॉइंट हे जो तो आर्क वेल्डिंग प्रोसेस रे हम सबले इलेक्ट्रिक आर्क को यूज करब the electrode and plate are connected to the supply one plate is positive terminal जेटा एनोड कुआ जाए and other negative terminal छोटू कैथोड कुआ जाए एटा सपोज गोटे हला पॉजिटिव टर्मिनल गोटे हला नेगेटिव टर्मिनल जोटो गोटे कैथोड आ गोटे हला एनोड arc केमती प्रोड्यूस हुए ना the arc is started by continuously touching the electrode on the plate the arc convert the electrical energy into heat energy and melting the base material से कौन करबा हम जदि याको कंटीन्यूअसली टच करबा कंटीन्यूअस टच करला परे से कौन होबो ना से इलेक्ट्रिक एनर्जी रो से कौन हीट एनर्जी को कन्वर्ट कर दो हीट एनर्जी कन्वर्ट करले कौन तो पेरेंट मेटल दा से ऑटोमेटिकली मेल्ट हो जिवो the weld is formed when the mixture of molten metal base and electrode solidify in the weld area तापर देखो जो गोटे इलेक्ट्रोड यूज होईची से इलेक्ट्रोड द्वारा कौन होबो ना से मेल्ट हो जिवो तापर आर्क वेल्डिंग इलेक्ट्रोड ये जो इलेक्ट्रोड ता विषय रे पढ़िबा इलेक्ट्रोड आर्क वेल्डिंग इलेक्ट्रोड देयर आर टू टाइप रो इलेक्ट्रोड थाए गोटे हला कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड आ गोटे हला नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड कौन कहछि ना कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड इन व्हिच इलेक्ट्रोड आल्सो मेल्ट ड्यूरिंग द वेल्डिंग प्रोसेस एटा जो इलेक्ट्रोड टा जदी वेल्डिंग प्रोसेस चलथिला बेले से कंज्यूम हे जिवो ताकू कहजे कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड आ जदी से नॉन मेल्ट हेबोनी ताकू नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड कहजे So it is used only to produce and maintain the arc and filler metal is separately on the wire non-consumable electrode कौन हबो ना ये खाली कंटिन्यूअस सप्लाई देबो बाकी ये मेल्ट हेबोनी ताकू कौन कहजे ना नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड।